सर आप लोग जा रहे हैं वहाँ पर, वहाँ के प्रशासन ने मना किया है, कह रहे कि शांति के लिए आप मत आइए। भाई देश हमारा है, कोई मना करे या नहीं करे इसका क्या मतलब। हमारा देश है, कश्मीर हमारा एक तरह से तो खुद ही कहते मुकुट है, तो वो तो आ जा रहे हैं, हमको क्यों नहीं आने देंगे। ये सर अगर आगे नहीं जाने दिया जाता तो फिर क्या? ये तो उनके हाथ में, चूंकि सरकार फौज उनके हाथ में, जाने देंगे तो ठीक, हम तो जा रहे हैं मिलने के लिए। लेकिन वो नहीं चाहते कि आप लोग आए, हम कोई ऐसा शांति भंग करने वाला काम नहीं करना चाहते। अगर वो इस तरह से हमें रोकते हैं तो वो लोग, लेकिन सर बार-बार ये देखें, पहुँच के देखते हैं।